हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आफ्ताब परियानी यूट्यूब चैनल। जहां हम टेक को सिंपल भी बनाते हैं और थोड़ा एंटरटेनिंग भी। मैं हूं आफ्ताब और यहां आपको मिलेंगे ऑनेस्ट रिव्यूज, अनबॉक्सिंग्स और रियल ओपिनियंस बिना किसी बकवास के। अगर आपको टेक वीडियोस पसंद है और ऐसे ही ऑनेस्ट रिव्यूज चाहिए तो जल्दी से फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आज मेरे हाथ में है एक छोटा सा माइक, DJI माइक मिनी, लेकिन क्लेम करता है स्टूडियो क्वालिटी ऑडियो। अब सवाल ये है, ये माइक सच में कंटेंट क्रिएटर्स का हीरो है या सिर्फ एक ओवर हाइप गैजेट? आज हम करेंगे इसका फुल अनबॉक्सिंग, ऑडियो टेस्ट और ऑनेस्ट रिव्यू। तो एंड तक जरूर देखना। तो आ जाओ, करते हैं इसे हम अनबॉक्स। A few moments later. तो ये रहा हमारा DJI माइक मिनी। तो इसकी कुछ इस तरह की हमें पैकेजिंग देखने के लिए मिल जाती है। जैसे इस पर मेंशन है, 10 ग्राम का एक ट्रांसमीटर है इसमें। हाई क्वालिटी ऑडियो विद स्टेबल ट्रांसमिशन, 48 आवर ऑपरेशन विद केस। और ये डायरेक्टली अपना DJI Osmo ऑडियो पर कनेक्ट हो जाएगा, जो DJI Osmo के कैमराज है ना, उस पर। और 2 लेवल एक्टिव नॉइज कैंसलिंग है, ऑटोमेटिक लिमिटेड टू प्रिवेंट ऑडियो क्लिपिंग। और यहाँ पर जैसे कि देखने के लिए बता रहा है, ये रिसीवर, ट्रांसमीटर, चार्जिंग केस, कैरिंग पाउच, क्लिप मैग्नेट, मोबाइल फोन एडेप्टर, विंड स्क्रीन, कैमरा ऑडियो केबल, USB-C चार्जिंग केबल और कुछ डॉक्यूमेंट्स। तो चलिए देखते हैं बॉक्स के अंदर हमें क्या क्या मिलता है। ये कुछ इसके क्विक स्टार्ट गाइड है इसमें। पता नहीं ये क्या चीज़ है, ये सेफ्टी गाइडलाइंस है। तो ये रहा हमारा कैरिंग केस पाउच। ये रहा हमारा टाइप C चार्जिंग केबल। और ये हमारा कैमरे का केबल। और ये रहा हमारा विंड स्क्रीन। तो गाइस, ये दिखने में कुछ बुड्ढी के बाल की तरह दिखते हैं, लेकिन काफ़ी काम के है। जब ये अगर आप हवा वगैरह में आप वो करते हो तो उसमें काफ़ी आपको काम आएगा ये। 2 कलर ऑप्शन मिल जाते हैं इसमें, ब्लैक दो और अपना दो ये वाइट में आ जाएंगे, वाइट ग्रे। ये रहा हमारा मेन आइटम। कुछ इस तरह का केस आ जाता है इसमें। इसमें भी चार्जिंग टाइप C पोर्ट है। क्वालिटी काफ़ी प्रीमियम लग रही है इनकी।
तब हमारा ये चार्जिंग केस एम्प्टी हो चुका है। ये एक हमारा रिसीवर है, ये एक हमारा DJI माइक मिनी, और ये एक दूसरा, और ये एक एडेप्टर, मोबाइल एडेप्टर, जो टाइप सी पोर्ट से जो भी है आप उस पर कनेक्ट कर सकते हो। जैसे कि आप अपना स्क्रीन पे देख पा रहे हो, हमें इसके अंदर मिला है एक कैरिंग पाउच और चार्जिंग केस और 2 ट्रांसमीटर, एक रिसीवर, 2 मैग्नेट क्लिप, एक मोबाइल फ़ोन अडेप्टर और 4 विंडस्क्रीन और एक कैमरा ऑडियो केबल और एक USB चार्जिंग सी केबल, और हमारे कुछ जो डॉक्यूमेंट्स थे। तो ये रहा हमारा DJI का माइक मिनी ट्रांसमीटर, इतना छोटा कि शर्ट पे लगाओ और भूल जाओ। रिसीवर भी कॉम्पैक्ट है, फ़ोन या कैमरा दोनों के साथ इजी कनेक्ट हो जाता है। और ये एक्सेसरीज मतलब DJI ने मिनी नाम दिया है, लेकिन पैकेज काफ़ी सॉलिड दिया है। डिज़ाइन की बात करें तो ऑनेस्टली प्रीमियम फील आता है। मैट फिनिश, लाइट वेट और सबसे बड़ी बात, विजिबल भी नहीं होता इजीली, मतलब सीक्रेट एजेंट वाली फीलिंग आ रही है। काफ़ी स्ट्रॉन्ग मैग्नेट्स है इसके। अब सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, अब देखेंगे हम इसका माइक ऑडियो क्वालिटी। अब हम हमारे इसे फ़ोन से हम कनेक्ट करने वाले हैं। अभी तक हम आवाज़ सुन रहे थे, वो हमारे डिजिटेक माइक की थी, और अब हम हमारा DJI माइक इस पे कनेक्ट करने वाले हैं। तो अब हम इसे कनेक्ट कर लेंगे पहले। ये रहा हमारा रिसीवर, इसे हमें यहाँ से इसका नीचे से कवर निकालना है, ये छोटा सा, और ये हमारा मोबाइल फ़ोन होल्डर लेना है। तो जिस तरह से उसके नॉच है, उस नॉच को इसमें हमें फिक्स करना है, स्लाइटली पुश करना है हमें धीरे धीरे, ऐसे किसिक करके आवाज़ आएगा कनेक्ट होगा तो, वो सॉरी ये एडेप्टर लग जाएगा। अब हम इसे हमारे फ़ोन में लगाएंगे, कनेक्ट करेंगे। तो हमने डायरेक्टली हमारे माइक हमारे मोबाइल से भी कनेक्ट कर लिया है। तो अभी आप जो वॉइस सुन रहे हो, ये हमारे डायरेक्ट DJI माइक से आ रही है। तो अभी हम इसका नॉइज़ कैंसिलिंग टेस्ट एक्टिवेट करके देखेंगे, क्योंकि अभी जो आप बैकग्राउंड में नॉइज़ सुन रहे हो वो बारिश की आवाज़ आ रही है। तो अब हम हमारा नॉइज़ कैंसिलिंग एक्टिवेट करेंगे। ओके, तो अब आप देख और सुन सकते हो कि कितना नॉइज़ कैंसिलेशन एक्टिव हुआ है। तब आप लोग डिसाइड कीजिए कि इसमें कितना फ़र्क पड़ा है DJI माइक में कंपेयरिंग टू माय डिजिटेक माइक। बैकग्राउंड नॉइस इतना कंट्रोल हुआ है कि पड़ोसियों की आवाज़ भी नहीं आएंगी इस वीडियो में। अब बैटरी बैकअप भी सॉलिड है, एक बार चार्ज करो और टेंशन फ्री हो जाओ। और वायरलेस रेंज मतलब कैमरा दूर रखो और आप हीरो की तरह वॉक करो। अरे कहना क्या चाहते हो? अब बात करते हैं इसके कुछ प्रोस और कॉन्स की। प्रोस, कॉम्पैक्ट एंड लाइट वेट, इजी टू यूज़, क्लियर ऑडियो क्वालिटी। और इसके कुछ कॉन्स है, प्राइस थोड़ा हाई लग सकता है बिगिनर्स के लिए, मिनी है तो लूज़ होने का भी रिस्क है। ओवरऑल अगर आप कंटेंट क्रिएटर हो, व्लॉगर हो या रील्स बनाते हो तो DJI माइक मिनी एक सॉलिड इन्वेस्टमेंट है। इसके ट्रांसमीटर बहुत ही छोटे हैं, बस एक काम करना, ये परचेस करने के बाद माइक लगाना मत भूलना, वरना फिर कमेंट्स आएंगे, भाई वीडियो तो अच्छा था लेकिन आवाज़ कहाँ गई। तो ये था हमारा DJI माइक मिनी का फुल रिव्यू। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करो, शेयर करो और चैनल आफ्ताब परियानी को सब्सक्राइब ज़रूर करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे सेफ, स्टे ऑसम, बाय।